अगर आपको स्पाइडर के बारे में फैक्ट्स नहीं पता तो ये वीडियो जरूर देखो, आपका दिमाग खराब हो जाएगा। कुछ स्पाइडर सिल्क थ्रेड्स छोड़ते हैं और अर्थ के इलेक्ट्रिक फील्ड यूज करके हवा में तैरते हैं। इस कूल प्रोसेस को बैलूनिंग कहते हैं। और रेनबोज, वो पूरे सर्कल के होते हैं। एयरप्लेन्स या ऊंचे माउंटेन्स से आप कभी कभी पूरा 360 डिग्रीज रेनबो देख सकते हो, सिर्फ हाफ सर्कल नहीं। लेकिन रुको, और भी है। क्या आपको पता है कुछ क्रैब्स अपनी आंखें वापस उगा सकते हैं? फिडलर क्रैब्स जैसे क्रैब्स अपने टूटे हुए लेग्स और अपनी आंखें भी टाइम के साथ रिजेनरेट कर सकते हैं। कमाल है ना?